हेलो गाइस, मैं मनोज कुमार बीजापुर कर्नाटका स्टेट से। मशीन आई है आंध्र प्रदेश मासापेट। मेडक डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ से ये मशीन आई है। तो मशीन कौन सी है और क्या इशू है चेक करेंगे। तो गाइस, ये लुकाना प्रेडेटर है। इसका भी सामने पाउल का इश्यूज है। चलते चलते एक एक बार ये जैम आ जाती है। ये देखिए, ये पूरी जैम। ये देखिए। चलो करते हैं इसको भी तैयार, फ्री करते हैं और मंडे के दिन देते हैं इसको यहाँ से हम लोग डिस्पैच। तो फाइनली गाइस, ये मशीन जो आई थी आंध्र प्रदेश से, तो मशीन हो चुकी है तैयार। मंडे को हो रहा है यहाँ से इसका डिस्पैच। गाइस, मैं डीप वीडियो इसलिए नहीं बनाता, वीडियो के चक्कर में काम ख़राब हो जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए चैनल को। वन डे कमिटमेंट है, वन डे फुलफिल। आज मॉर्निंग में आई है मशीन, अभी हो चुकी है तैयार। कल है संडे, कल कुछ नहीं कर सकते। अब ये जाएगी यहाँ से मंडे यहाँ से निकलेगी तो ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे तक ये उनके हाथ में रहेगी। और वो संडे का उनका प्लानिंग है शिकार का, और शिकार के दिन इसका वीडियो बनाएंगे, रिव्यू देंगे, आप लोगों को अपलोड करूँगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। थैंक यू।